उज्जैन में शाम होते ही मौसम ने करवट ली और तेज बारिश का दौर शुरू हुआ, जिसमें कई निचले इलाके जलमग्न हो गए, जिससे आम लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि अक्टूबर खत्म होने को है और ऐसे में शहर में बारिश का दौर एक बार फिर देखने को मिला। सुबह से ही बादल आंख मिचौली कर रहे थे और शाम होते होते करीब 5 बजे से लगातार 1 घंटा तक तेज बारिश का दौर चला और इस बारिश के कारण शहर के कई निचले इलाकों में पानी घुस गया और वो इलाके जलमग्न हो गए। कई दुकानें आज त्योहार के कारण बंद थी, उनमें भी पानी भर गया। वहीं सड़कों पर पानी बहने के कारण आम शहरवासियों को आने जाने में भी काफी तकलीफों का सामना करना पड़ा।